Budgies and cockatiel, they love to eat grout. Grout is very good for breeding and for health, especially for the small chicks. As you can see, this is a baby cockatiel which came out of nest about 2 weeks ago, and he's very healthy. So you can see that we give them green vegetable, fruits, and especially the grout. Grout is very important for these birds. And then of course we give cockatiel seed as well. And you can see their health. They are very healthy. They all love to eat grout and dry egg seed as well. I will recommend not to give too much spinach, as they get diarrhea with spinach, and that's when they get diarrhea they easily get die. Now they're eating egg food. They love to eat egg food and they give to their chicks as well. I prefer to give them dry egg food, and you can see the result. These babies are very healthy. So I'll repeat it. I give them dry egg food, green broccoli, as well as grout. You can see plenty of grout. The budgies are eating grout, as well as the cockatiel are eating grout as well. People, those who cannot understand English, I would like to tell them in Urdu. हम इन बर्ड्स को, ये जो हमारे पास कोकोटेल हैं, बजी हैं, इनको हम ग्रॉट देते हैं. ग्रॉट आप देख सकते हैं, ग्रॉट जो है इनके लिए, सेहत के लिए बहुत अच्छा है. इससे बहुत ज़्यादा मोटापा नहीं आता बर्ड्स के ऊपर, और इनके बच्चे जो हैं उनके पर बहुत अच्छे निकलते हैं, उनके ऊपर भी मोटापा नहीं आता. उसके अलावा इनको हम ड्राई एग देते हैं. आप ये देखें, आपके सामने खा रहे हैं, ड्राई एग ये खा रहे हैं, और उसके अलावा ये सारे जो हैं ग्राउट खा रहे हैं. और इनकी आप देखें, इनकी सेहत जो है वो बहुत अच्छी है माशाल्लाह. सेहत में कोई प्रॉब्लम नहीं है. बाकी किसी किस्म की एडवाइस किसी को चाहिए हो, जो बिगनर्स हैं, बहन भाई जो पहली बार ये शौक़ कर रहे हैं, क्योंकि मैं तकरीबन ये 30 साल हो गए हैं मुझे ये काम करते हुए. अगर कोई नया है इस काम में और कुछ सीखना चाहता है, तो नई चीज़ें जो हैं इनको, बर्ड्स को कभी ट्राई ना कराओ. जब भी करानी है बहुत ओकेजनल ट्राई कराओ, जैसे वंस अ वीक ट्राई कराओ, फिर कभी ट्राई कराओ. देखो अगर आपके बर्ड्स टॉलरेट करते हैं तो फिर कंटिन्यू करो, अदरवाइज़ नहीं दो, क्योंकि बच्चे जो मर जाते हैं नहीं तो. आप देखें ये बर्ड जो है, ये बच्चा है, कितना सेहतमंद बच्चा है. ये इसी खुराक पर पल के बाहर आया है, कोई और हमने इसको कोई स्पेशल डाइट नहीं दी. इसके अलावा ये देखें, एक ये बच्चा बैठा है, बिल्कुल सेहतमंद है, वेरी गुड हेल्थ. उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी एवरी जो है इससे कुछ अच्छा आइडिया मिला होगा. ये हमारा ब्रीडिंग सेटअप है, जो कि इंग्लैंड में है. यहाँ के मौसम के हिसाब से मैंने ये बंद किया हुआ है, शेड में रखा हुआ. ओपन एवरी में बर्ड्स मैंने रखे हैं, ताकि ये बिल्कुल उसी तरह जंगल का माहौल इनको मिले, जैसा कि फॉरेस्ट में या जंगल में होता है इनके पास. बहुत सारे भाई ये सोचते हैं कि मिक्स बर्ड्स करने से ब्रीड नहीं करते, लेकिन आप देखें हमारे पास बहुत अच्छे से ब्रीड कर रहे हैं, किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है. ये देखें, ये आपके सामने हमारे पास बजीज हैं, ये भी ब्रीड कर रहे हैं, और ये कोकोटेल देखें, ये भी ब्रीड कर रहे हैं. और ये देखिए आप, ये देखिए
ये सारे के सारे एक ही एवरी में, ये सारे नेस्टों में बच्चे हैं। अभी मैं आपको नेस्ट खोल के जो बच्चे हैं उनकी सेहत दिखाता हूँ। ये देखिए, बच्चे भी जो हैं इनके पूरे पूरे पर हैं उनके। ये मैंने आपको एक नेस्ट दिखाया, और भी तकरीबन हर नेस्ट में ही बच्चे हैं। ज़्यादातर अभी ब्रीडिंग सीज़न है, कि जिन लोगों को पता है इंग्लैंड के अंदर ब्रीडिंग सीज़न है, तो यहाँ पर इस मौसम में ज़्यादातर बर्ड्स हमारे जो हैं वो अंडों पे बैठे हैं, तो उनको मैं डिस्टर्ब नहीं करना चाहता। आप लोगों को हैरानगी होगी, बहुत सारे ब्रीडर जो इस बात से हैरान होंगे कि हमने अलेक्जेंड्रियन जो है वो भी एवरी में ऐसे खुले छोड़े हुए हैं। हमारे बर्ड्स इतने फ्रेंडली हैं कि आप देखिए, ना ही आपस में लड़ते हैं, ना इनकी कोई प्रॉब्लम है। ये देखिए, अलेक्जेंड्रियन भी इसी एवरी में, बजीज भी इसी एवरी में, और कोकटेल भी इसी एवरी में। और आप देखें कि दे ऑल आर ब्रीडिंग एज वेल, नो प्रॉब्लम एट ऑल। ये देखें, ये हमारे पास एक फ़ीमेल है जो कि ब्रीड कर रही है, अलेक्जेंड्रियन फीमेल, एंड शी इज़ ब्रीडिंग। एंड आई वाज एक्सप्लेनिंग इन उर्दू that my birds have got no problem at all. They are living together in the same aviary, cockatiel as well as budgies as well as Alexandrian. All three breed are living together and they got no problem at all. Initially when we started, they had some problems. They were not happy with each other, but within a 6-month time, you can see they're breeding. They're in the nest. I can show you a close-up. There you go. You can see they're in the nest, and at the same time, you can see here, cockatiel are going in the nest as well. All the cockatiel, they got 3, 4, 5 eggs. 3, 4, 5 eggs. जितने भी cockatiel हैं, सबके पास अंडे बच्चे हैं। उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। इसमें मैंने आपको डाइट के बारे में बताया, और इसके अलावा मैंने आपको ये बताया कि आप अगर एवरी के शौकीन हैं, अगर एवरी में बर्ड्स रखना चाहते हैं, तो आप इस तरह से रख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप अगर बच्चे डाल दें इसके अंदर, बजीज के भी बच्चे डाल दें और कोकटेल के भी बच्चे डाल दें, और आप देखेंगे कि वो स्लोली सारे उस एनवायरनमेंट में ऐसे घुल मिल जाएंगे और ब्रीड भी करेंगे। आप एक ही सेटअप में सारा कुछ कर सकते हैं। और ये आपके सामने देखें, वेरी हेल्दी बेबीज। दिस इज Alexandrian baby, just come out 4 weeks ago. Very healthy. I hope this information could be useful, and if anyone got question, you can text me in the inbox, and I would do my best to answer you back as soon as I see your message. And you can see if you would like to get any information, because I've got 30 years plus experience with these birds, with all kind of birds, and in my area people call me Birdman. Hope you like this video.